व्यक्ति घर से निकले बिना सफल नहीं हुआ है तो घर से निकलना ही पड़ेगा। एंग्जाइटी छोटी मोटी बातें सबको होती है, बहुत तनाव मत लीजिए। जब तक एंग्जाइटी एक बहुत बड़ा डिसऑर्डर जैसा ना बनने लगे, आपके शरीर में दिक्कतें ना आने लगे, तब तक एंग्जाइटी सामान्य बात है, उसको इतना हाइप नहीं करना चाहिए, नॉर्मल है। इस दुनिया में कोई भी व्यक्ति घर से निकले बिना सफल नहीं हुआ है तो घर से निकलना ही पड़ेगा। एंग्जाइटी छोटी मोटी बातें सबको होती है, बहुत तनाव मत लीजिए। जब तक एंग्जाइटी एक बहुत बड़ा डिसऑर्डर जैसा ना बनने लगे, आपके शरीर में दिक्कतें ना आने लगे, तब तक एंग्जाइटी सामान्य बात है, उसको इतना हाइप नहीं करना चाहिए, नॉर्मल है।